नमस्कार लर्न मराठी एंड मैथ्स मध्य तुम्हें स्वागत है चला तो सुरू करूं नदी बोलते प्रश्न उत्तर क्वेश्चन आंसर्स ऑफ चैप्टर सिक्सटीन मी नदी बोलते खाली प्रश्नांची की एक वाक्या उत्तरे लिहा वन सेंटेंस में आंसर लिखिए नदी का जन्म कोठे होतो नदी का जन्म पर्वतावर होतो नदी कुठे मोठी कशी होते इतर नद्या व ओढे नदीच्या प्रवाहात येऊन मिळतात त्यामुळे नदी मोठी होते अदर रिवर्स अँड स्मॉल स्ट्रीम्स मर्ज विथ रिवर्स फ्लो देअर फॉर रिव्हर ग्रो ब्री बिगर नदीच्या पाण्याचा उपयोग लोक कशासाठी करतात नदीच्या पाण्यावर वीज तयार होते विजेवर कारखाने कारखाने चलता शेतातील पंप चलता लोग पीने का उपयोग करता है कि नदी के पानी का उपयोग लोग किस किस के लिए करते हैं सो नदी के पानी से बिजली तैयार होती है बिजली से फैक्ट्री चलती है बिजली से खेत में पंप चलते हैं और लोग भी पीने के लिए नदी के पानी का उपयोग करते हैं नदीचा वेग कभी कमी हो तो नदी जेव पर्वत उतारा वरुण सपाट मैदानी वेग कमी हो तो नदी जब माउंटेन से माउंटेन स्लोप से फ्लैट लैंड पे आती है तो उसका स्पीड कम हो जाता है नदी अपने कुंता संदेश देते थांबला तो संपला हा संदेश नदी अपने देते वन हू स्टॉप्स इस फिनिश ये मैसेज नदी हमें देती है तुमचा जिल्यात कौन क्या कौन क्या नदियां हैं अब ये बहुत सारी चीजें बहुत सारी डिस्ट्रिक्ट से मैंने देने की कोशिश की है कुछ मिस आउट रहेंगे पर आप वैसे कर सकते हैं बाय द वे मुंबई में एक नदी है जिसको मैं बहुत साल तक सुएज थी, गतर थी। बाद में पता चला कि उसका नाम मीठी नदी है लोगों ने इतना पोलिट करके रखा है बीइंग अ प्रॉपर मुंबई कर ऑल्सो आई नेवर आ, आ, मुझे कभी पता ही नहीं चला कि जो नदी में देख रही हूँ वो आ, वो जो गटर जो मैं देख रही हूँ वो एक्चुअली नदी है इट elements अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू elements clean and क्लीन एंड क्लियर उदाहरणाचे निरीक्षण करा व जागा भरा चलने इज अ क्रियापद चालता हम चल रहे हैं कोई तो चला रहा है पळणे पळता पळवता क्रियापद पळणे आहे पड़ता रन कर रहे हैं भाग रहे हैं पड़ोता कोई तो भगा रहा है में, तू भेंट तक मिल रहे हैं का मिलवा रहे हैं करने तू डू करता दुईंगी या दुंगित करता कोई तो करवा रहा है मिलने मिलता मिलवता थामने टू स्टॉप थाम वो था, थम रहे हैं स्टॉक हो रहे हैं थाम होता उनको थमवा रहे हैं उनको कोई स्टॉक कर रहा है सो एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस में इसके ये एक, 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 एक स्टार्टिंग दी गई है आपको हिरवेगार या सारे रंग छटा दाखोनारे शब्द सांगा हिरवेगार मीन्स बहुत ग्रीन कलर होता है ब्राइट ब्राइट ग्रीन नहीं पर प्रॉपर ग्रीन कलर होता है पीवड़े धमा पांडरे शुभ लाल भड़क काले फिकट में लाइट कलर है, फिकट में लाइट सोनेरी चमकदार कर जामड़क करड़ा कलर में इसको ग्रे ग्रे स्वर में आता है हिरवट फिकट हिरवट ट so, बोलते हैं तो लाइट ग्रीन होता है एंड हिरवेदार बोलते हैं तो डार्क ग्रीन होता है ओके okay? वैसे ही पीवड़े धमक में पीड़ा पिवर सर में लाइट येलो तो ये सारे वर्ड्स हम रंग के टोन्स दिखाने के लिए यूज करते हैं धामला को तो संपला या सारे सुवचने सांगा वचने मीन्स बोलना सु मीन्स गुड सु वचने मीन्स अच्छी बातें वृक्ष माजा सखा वृक्ष मीन्स पेड़ पेड़ मेरे हमारे मित्र हैं थेम्बे थेम्बे तड़े साचे ये मोटिवेशनल है कि कुछ ना करने से अच्छा है रोज कुछ ना कुछ थोड़ा सा करो तो बूंद बूंद से ही सागर बनती है जो हिंदी में मुहावरा है उस वो ही मीनिंग यहाँ पे मराठी में है थामला तो संपला वो तो हमने पढ़ा ही है करत रहा यश में डू समथिंग यू विल श्योरली सक्सेस सतत प्रयत्न करना रहे हार हो नहीं जो कंटिन्यूस एफर्ट्स लेता है वो कभी फेल नहीं होता हार न होना मीन्स फेलियर फेल न होना एक एक पान झाड़ भरोते एक एक पत्ता बन करके ही पूरा झाड़ पेड़ बनता है श्रमा चे फल गोर रस्ते श्रम मीन्स हार्डवर्क हार्डवर्क करने के बाद जो सक्सेस मिलता है वो बहुत ही आह्लादायक आनंददायक होता है जगने साथी झाड़े लामा हमें हमें अगर सरवाइव करना है जग, जीना है तो हमें पेड़ लगाने चाहिए शिको तो लड़ कंटिली लो दो कैन में टिकवाइ लॉन्ग बहुत देर तक रहना नदी च प्रदूषण कैसे कमी कर, करता ये चर्चा करीस डिस्कशन का नदीत टाकूने प्लास्टिक फुले कपड़े नदी टाकने की घा होते सांड पानी नदी सोड़ू नए डी बॉटल नदी ने नहीं छोड़ना चाहिए घरातील घर कारखान्या शुद्ध कर नदी सोड़ावे तो उसको फिल्टर करना चाहिए झाड़े लावे नदी का थी झाड़े लावले ने माती धूप थामते इरोजन सॉइल इरोजन रुक जाता है नदी स्वच्छ रहते नदी क्लीन रहते माती धूप मे सॉइल इरोजन मूर्ति विसर्जना टाक करावा So, हम जब मूर्ति विसर्जित करते हैं तो प, आ, वो पीओपी से बनती है प्लास्टिक ऑफ पीओपी करके जो है, इज अ हार्मफुल कंपोनेंट। तो वो नदी में जाता है नदी वॉटर पोल्यूट होता है एक्वेटिक लाइफ पोल्यूट होती है सर्वा नदी वाचने करावा एवरी वन शुड कम टूगेदर एंड सेव अवर रिवर्स सारा घर या मधु लोकाना नदी स्वच्छते के देखो पहले हम जब छोटे थे ना तो हमें हम जब बाहर घूमने जाते थे तो हमें वाटर क्लीन वाटर मिलता था हमें उसके लिए पैसे नहीं देने पड़ते थे पर अगर आज हम जब बाहर घूमने जाते हो यू मस्ट हैव सीन योर मम्मी पापा इज बाइंग वॉटर बाइंग वाटर टू ड्रिंक यही हाल रहा तो क्लीन वाटर हमें घर में भी मिलने के लिए हमें परचेज करना पड़ेगा एंड इफ द सेम पोल्यूशन गोस बियॉन्ड द लिमिट वी मे द नेचुरल एलिमेंट्स एयर साउंड वाटर सॉइल क्लीन एंड हाइजीनिक So पोल्यूट कम रहे और हमारे आने वाली जेनरेशन को आई होप आपको ये सारी अः क्वेश्चन आंसर समझ में आ जाता है एंड इफ यू लाइक डू लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड बोलिए हर हर महादेव